कल रात को मैं अपने दोस्त के साथ बीजीएमआई खेल रहा होता हूँ। मैं उसको बोलता हूँ भाई जॉर्जो और यास्नाया वगैरह छोड़ो, चलो आज स्कूल अपार्टमेंट में उतरते हैं और वहीं पर शॉटगन क्लच करते हैं। जैसे ही हम लोग अपार्टमेंट्स पहुंचते हैं, हम लोग के पीछे पीछे दो बंदे और आ जाते हैं। एक को मेरा टीममेट नॉक करता है, दूसरे को मैं फिनिश कर देता हूँ। साथ में मुझे यहाँ पर एक फ्री बॉट किल भी मिल जाता है। थोड़ी देर के बाद हम लोग के ऊपर बग्गी के साथ दो बंदे और पुश मारने के लिए आ जाते हैं। अभी देखना इनके साथ क्या सीन होता है। बंदे को यहाँ पर मैं पूरा नॉक फिनिश मार देता हूँ। इतने में इसका टीममेट मेरे बंदे पे पुश मार के उसे भी नॉक कर देता है। अभी देखना इसके साथ क्या सीन करते हैं। भाई देखो, इसके नेट फेंकने का तरीका काफ़ी कैजुअल था, इसलिए ये मेरे हाथों मारा गया।